राम राम दोस्तों। अक्सर सर्दियों में हमें सूखी खांसी, सर्दी जुकाम, गले में खराश, काली खांसी और बंद नाक की समस्या हो जाती है। तो इसको घरेलू उपाय से कैसे ठीक किया जाता है उसके बारे में हम आपको जानकारी देंगे। इसके लिए हमें चाहिए 4 लौंग, अदरक और शहद। जो लौंग होते हैं उसको अच्छे तरीके से पीस लेना है। अदरक का रस ले लें या फिर इसको कद्दूकस करके रख लें। उसके बाद 1 चम्मच शहद में पिसे हुए लौंग और अदरक का रस या फिर पिसे हुए अदरक को डालें और इसका सेवन करें। ऐसा करने से गले में खराश, काली खांसी, सूखी खांसी, सर्दी जुकाम और बंद नाक की जो समस्या है उससे आराम मिलेगा। धन्यवाद दोस्तों। राम राम।